know what I use this. Bye, Morgan. Bye. Serious. Lala छोटा Lala छोटा मुझे पसंद नहीं खटोला क्या है? तो ये है हम लोग का रास्ता ब्लॉक हो गया और हम लोग ये सब खप दिया और रास्ता बनाने के लिए वो सेप्टिक टैंक भी गिरने वाला ही है। तो जब बहुत बारिश होता है इस तरह जाता पानी, सारे पानी इस तरह जाता तो हमारा घर में फ्लड हो गया, इसका वजह से फ्लड हुआ। तो हम लोग ने यहाँ इसे नाला बनाया। अभी थोड़ा बारिश कम हुआ बोल के इतना वो पानी दिखाई नहीं देता, खट खट के रखा इस ऑल वहाँ में भी हम लोग नाला बनाया, ऐसे नाला बनाया ताकि जब बहुत ही ज़्यादा बारिश होने में इस तरह पानी जा सकेगा। ये थागोंसा इस याम खाने भी सकता और शुअर को भी खिला नहीं सकता। हम लोग एक साथ फैमिली मेंबर्स रास्ता बनाता क्योंकि इस तरफ तो हम लोग ही रहता। अया इनली टाइम थर बाबा हम ना यहाँ गुफी मैच को बखला जाऊ शुरू दा मनी बेबी kan habis tahu siapa udah ada klinik. Rokok, ni gua cuma siapa? Ada ini ska. Ini ada jauh sekali jadi udah bakal ha. Rumah siapa ni laku amai? बहुत ही फोगी है। मैं और दिखाती हूँ लैंडस्लाइड। रास्ता में लैंडस्लाइड होता है। ये जो मेरा घर के आसपास, हम लोग घर का बाहर इतना नहीं निकलता अभी। ये लैंडस्लाइड में भी डर लगता है कहीं ये पेड़ पौधे हमारे ऊपर में ना गिर जाए। ये है, देखो हमले लिए रास्ता ब्लॉक। ता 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 ना ता ना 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 ना। There may be landslide. Mai, उस तरह मर रहा हो क्या? हाय, किसी आ नहीं सकता भाई? Oh my God, this is super crazy. Balap lagi lah, pada भाई का? हम लोग अभी जूम में आया सब्जी तोड़ने के लिए। अभी लैंडस्लाइड बारिश ऐसे होते हैं ना, इसलिए हम लोग भी डर लगता है। और कुछ सब्जी नहीं है घर में, सब खत्म हो गया। निकलने में ही डर लगता ना, इसलिए
नीचे में भी लैंडस्लाइड हो गया है. Can you see there? So me, Mama, और मेरा छोटा भाई आया. I mean my second brother. So sad. इतना बारिश का मौसम में मालूम नहीं कौन है वो, सब चोरी किया. ब्रिंजल एक भी नहीं है. एटलीस्ट आज तो हम लोग लाइक 10 किलो ऐसे तो मिलने को रहा, लेकिन नहीं है. और छोटा वाला है ऐसे होता. बहुत चोरी होता हमारा खेती में. माई एक्सीडेंट हुआ उस टाइम में भी किसी ने हम लोग का मिर्ची सब चोरी किया. ऐसे तो मत करो, हम लोग बिना सब्जी नहीं मिलता, इसलिए हम लोग ऐसे लगाता. ऐसे क्यों चोरी करता. बहुत देखने मिलता. वो लोग बोला कि 4 आदमी ने हमारा खेती में आके सब चोरी किया ऐसे बोला. नहीं मिला. हाउ सैड. हम लोग डर डर के एक्चुअली आया ना खेती में, फिर भी नहीं है. ये देखो देखो, ये like this footstep we are able to catch that someone has come and stolen all the this brinjal. सब चोरी किया. हम लोग से आगे ना कोई आया है. ऐसे छोटा छोटा झाड़ मिला. Now we are coming back home and it's a 10-minute walk from this tomb. Due to heavy rain, all roads are blocked and there's crisis for rice, vegetables, salt and other kitchen ingredients and kerosene. Ay! मैं और घूम लेता हूँ. हम लोग जो कन्वर्सेशन में कपड़ा पहनता ना आजकल, कन्वर्सेशन यही लग रहा है इन्हें. और जिन्हें नॉइली जैसा खाना mangso chicken mangso, the local chicken mangso. You know the smell is wow. आई अनिल में हम लोग बॉयल करके खाएंगे. फिलहाल वेरांडा को किचन बनाया हम लोगों ने, क्योंकि किचन तो ऑलरेडी फ्लडेड. सब्जी तो नहीं है, फिर भी चिकन तो है घर में. This is how we live in a village. Here I end my video.